नमस्कार, मैं अपनी कविता मेरा लौटना पसंद ना आया आज आप सभी को सुना रही हूँ। जब जा रहा था शहर में अपने छोटे से बैग में भर कर, गांव की मुट्ठी भर मिट्टी और देवस्थान में चढ़ाया था अपने बिछड़ने के कुछ आंसू। जब जा रहा था शहर में अपने छोटे से बैग में भर कर, गांव की मुट्ठी भर मिट्टी और देवस्थान में चढ़ाया था अपने बिछड़ने के कुछ आंसू, तब पछुआ हवा में सर्द कण खुद ही घुल गए थे। तब पछुआ हवा में सर्द कण खुद ही घुल गए थे, वो सरा पर फैली तीखी धूप बादलों के पीछे छिप गई थी। वो सरा पर फैली तीखी धूप बादलों के पीछे छिप गई थी, गली की गीली मिट्टी ने संजो के रख लिए थे मेरे पाँव की निशानियों को। गली की गीली मिट्टी ने संजो के रख लिए थे मेरे पाँव की निशानियों को। बूढ़े बरगद के चबूतरे के पास दोस्त और परिजन आँखों में प्यार लगे प्यार लिए गले मुझे गले लगा विदा कर दूर तक निहारते रहे थे। बूढ़े बरगद के चबूतरे के पास दोस्त और परिजन आँखों में प्यार लिए मुझे गले लगा विदा कर दूर तक निहारते रहे थे। बड़े से शहर में अपने औकात से छोटी नौकरी और दबड़े से खोली को घर बनाने की जद्दोजहद करता रहा मैं। बड़े से शहर में अपनी छोटी सी औकात सी नौकरी और दबड़े से खोली को घर बनाने की जद्दोजहद करता रहा मैं। पर अब जब एक वायरस के प्रकोप से बेरोजगारी का बोझ अपने कंधे पे लिए लौट रहा हूँ अपने उसी गांव, अपने उसी आंगन के पास, पर अब जब एक वायरस के प्रकोप से बेरोजगारी का बोझ अपने कंधे पे लिए लौट रहा हूँ अपने उसी गांव, अपने उसी आंगन के पास, जिसे अपने दो हाथ की खोली में रोज़ ढूंढता रहता था मैं, तो मेरे गांव, मेरे आंगन को नहीं सुहारा मेरा लौटना। तब मेरे गांव, मेरे आंगन को नहीं सुहारा मेरा लौटना, नहीं सुहारा। मुट्ठी भर खेतों को पांच भाइयों में बटना, घर की कोठरियों को भी बंटवारे पसंद नहीं आ रहे। घर की कोठरियों को भी बंटवारे पसंद नहीं आ रहे। उन्हें तो भाते थे खुद को तकलीफों में रख कर भी शहर से भेजे मेरे पैसे। उन्हें तो भाते थे शहर से भेजे मेरे अनेकों उपहार, उन्हें नहीं भाया मेरा खुद का लौटना। उन्हें नहीं भाया मेरा खुद का लौटना, उन्हें नहीं भाया चबूतरे पर एक और जगह बनाना और इस तरह अपने अपनों के ही बीच आज बेगाना हो गया मैं। और इस तरह आज अपनों के ही बीच बेगाना हो गया मैं। धन्यवाद।